अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप लोगों पर सलामती हो, आप लोगों के बर्ड्स पर सलामती हो। आप लोग ठीक रहें, आप लोगों के बर्ड्स ठीक रहें। तो दोस्तों, जो आप लोगों से मैंने एक बार मैंने कहा शेयर करता चलूँ। आप लोगों को मेरे संग मैंने बताया था, जो सा मेरा रॉ पैरेट है, जो मेहमान आया था कुछ अर्से का के लिए मेरे घर, तो वो वापस आ गया अपने पुराने घर। इसको मैंने वापस मतलब ले आया हूँ। तो मैंने कहा आप लोगों को, मैंने कहा था वीडियो भी बना के मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगा जब ये वापस आ जाएगा अपने पुराने घर। तो इसके बिहेवियर के बारे में बताऊंगा कि पुराने लोगों के साथ इसका कैसा रहा बिहेवियर। ठीक है, जो इसके साथ पहले इसके साथ दाना पानी, इसके साथ बोल चाल खेलना वगैरह इसके साथ करते थे। तो इसके सारी अभी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये मैं लाए हुए इधर तकरीबन 2 से 3 दिन हो गए इसे। ठीक है, मिट्ठू को लाए हुए, मिट्टी को, जो मैंने इसका नाम रखा था। ठीक है, रॉ पैरेट को। तो इसके जो अब बिहेवियर की तरफ हम बात करते हैं, बिहेवियर इसका नहीं ठीक है, बिहेवियर इसका चेंज नहीं हुआ इसका, बल्कि कह लें कि पहले से बेहतर हुआ है। इनको देख के उसका दिल करता है कि ये हर वक्त वो इसको हाथ में उठाई रखें और इसको मतलब प्यार करते रहें। माशाल्लाह ये इतना टेम बर्ड है कि इसने इतना मैंने आज तक कहीं पे बर्ड नहीं देखा अच्छा जो अपने पुराने मालिक के साथ ना भूला हो। मतलब मैं तो इसका टेम्परेरी था। ठीक है, तो मैं भी जब आता हूँ तो मेरे साथ भी बहुत अच्छे तरीके से मिलता है। ये भी नहीं कि मेरे साथ बिल्कुल ये चेंज हो गया। ठीक है, मेरे से बल्कि बहुत अच्छे तरीके से मिलता है और उनके साथ भी बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है और खेलता वगैरह रहता है। तो ये अपने घर पुराने वापस आ गए इंशाल्लाह वापस आ गया इंशाल्लाह। इसके साथ इसके ऊपर और भी वीडियोज़ आती रहेंगी इसी चैनल के ऊपर। तो भाई जोन से नए इस चैनल के ऊपर वो सब्सक्राइब कर लें, कमेंट किया करें और लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी ज़रूर किया करें, और कमेंट में मुझे ज़रूर बताया करें कि मेरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसी लगी। तो इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई चीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।